किस किस ने सुना हुआ कि मैथ का टीचर बारिश वाले दिन भी नहीं छोड़ता बच्चों को। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो शुरू करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज सुबह जैसे जैसे मैंने उठा तो पता चला कि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। तो जब स्कूल के सामने पहुँचा तो देखा तो इधर तो बहुत ज़्यादा पानी खड़ा हुआ था। प्रिंसिपल साहब को कॉल की कि आपका ना तो सिक्योरिटी गार्ड है ना पे वहाँ पे कोई अमला है, क्योंकि मैं सबसे पहले पहुँचने वाला फर्द था। तो प्रिंसिपल ने अपने सलीम साहब को कॉल की। सलीम साहब हाज़िर हो गए। सलीम साहब ने जब जैसे ही गेट ओपन किया तो आगे भी पानी पानी ही हुआ था। मैंने भी फिर क्या करना था, एक दो वीडियो बनाई और प्रिंसिपल को सेंड कर दी। मैंने कहा सर देख लें, यहाँ तो पानी पानी हुआ है और किसी ने आना नहीं है, बच्चों को भी छुट्टी करें और मुझे भी छुट्टी दें। लेकिन उन्होंने ये सोचा कि आज अच्छा मौका है, टीचरों की पे कट करूँगा। टीचर आएंगे नहीं तो उनकी पे कट करूँगा, अपनी जेब में डालूँगा। तो जनाब ये देखें जी, मैंने वहाँ पे आ चुका हूँ और सामने बहुत सी खूबसूरत सी चिड़िया नज़र आ रही हैं। ये चिड़िया काफ़ी दिनों से ना गायब हो चुकी थी। अब देखेंगे कितनी प्यारी लग रही हैं। बारिश का मौसम है और देखें ब्यूटीफुल सा मंजर है और क्या हरियाली नज़र आ रही है आपको। इतनी देर में प्रिंसिपल भी आ गया और बारिश का मौसम और चाय ना पिए तो ये ना हो नहीं सकता। मैंने प्रिंसिपल साहब को कहा कि चाय पिलाएं तो सर उन्होंने मुझे और सलीम को पैसे भी दिए और भेजा कि चाय जनाब मेरे खर्चे पे चाय पिएँ। तो चाय लेने जा रहे हैं। अब देखें आपको माहौल दिखाते हैं लाहौर का। क्या बात है जी, क्या बात है चाचा। पीछे तो ऐसा लाहौर की बारिश के बारे में किसी ने खूब कहा था। मेरा वीर असी कोई काछू कूड़े नहीं फिरन दे। ऐ लाहौर ही लाहौर वेह, चमक दमक वेह। हाँ तो देख लिया लाहौर की चमक दमक। ऐसा ही होता है भाई, जल्दी यहाँ पे जो है ना वो पानी नहीं निकलता और गटरों का पानी भी उबल आता है। तो ये लाहौर है भाई। तो इसी तरह इस बारिश के बारे में हमारे एक बहुत ही मशहूर शायर ने बड़ा खूब फरमाया था। इसको समझना पड़ेगा हमें कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। क्या आपको पता है इस मशहूर हस्ती का नाम? सबको पता है। अगर किसी को नहीं पता है तो वो कमेंट में पूछ सकता है और अगर किसी को ज़्यादा पता है तो वो भी ज़्यादा बार बता सकता है। चलें जी, अब हम होटल के करीब पहुंच चुके हैं। ये खान होटल है, यहाँ से हमने चाय लेनी है। तो भाई का अच्छी सी कड़क चाय पिलाइएगा, क्योंकि बारिश के मौसम में चाय ना पी तो लगता है बारिश का मज़ा दुबाला नहीं हुआ। तो खान साहब ने चाय बनाई है। मैंने कहा उसको क्या आपकी वीडियो बना लूँ? कहते हैं कि नहीं जी मेरे वीडियो नहीं बनानी, आप चाय की प्लीज़ मर्ज़ी बनाएं। चाय बनती है, चाय हम इसको पैक करवाते हैं और ये देखें बड़े अच्छी तरह से वो ना इसको मिक्स कर रहा है। चाय को पैक करवाया, पहले उसने इसमें चाय डाली है। 4 कप थे क्योंकि हम 4 लोग थे, चारों के लिए उसने पैक करवाई और हम फिर आगे सफ़र स्टार्ट करते हैं। बस तुझे एहतियात करनी है करके। चलें जी, चाय पैक होगी और बाहर निकल जा। काम देख किसके। ओहो हो गोडे गोडे पानी है। ये जी इधर लगता है बुध बाज़ार और ये सारा बुध बाज़ार कल नहीं लग सकता, कल लगना है, आज शाम लगेगा। बुध बाज़ार की का प्रोग्राम तो बढ़ गया। आहा क्या बात है, क्या बात है। कश्ती वाली फीलिंग आ रही है। ओहो हो, चाय में पानी ना डाल जाए। क्या बात है, क्या बात है। चलें जी, हम पहुंच चुके हैं तो चाय एंजॉय करते हैं। मजा आया। फिर हमें पानी से निकलने वाले कुछ ये क्या इसको बोलते हैं, ये निकला है जिनको सलीम साहब ने पाँव के साथ मार दिया। छोटे छोटे सांप थे। अब चूँकि 9 साढ़े 9 हो चुके थे, चाय भी पी ली थी सर से और एंजॉय भी थोड़ा बहुत कर लिया था, लेकिन कोई भी स्टूडेंट नहीं आया था। तो प्रिंसिपल से इजाज़त ली और हम अपने अपने घरों को वापस लौट गए बिना मैथ पढ़ाए ही। एक दूसरा टीचर थे, उसने भी कुछ नहीं पढ़ाया और हम फिर वापस